Dear parents and student, welcome to Erudite School of Learning, Fatehnagar. Mobile number 7568077458, class 7, subject geography, chapter number 3, lecture number 5. If you have any doubt in this lecture, then you just need to write in your notebook. Whenever your school class will open, then you may clear to relate a teacher. इस लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है अपनी नोटबुक में लिखें. जब स्कूल ओपन हो तो सब्जेक्ट रिलेटेड टीचर से डिस्कस करें. पेज नंबर 25. सनशाइन. सनशाइन इज अफेक्टेड बाय द लैटिट्यूडनल पोजीशन ऑफ अ पर्टिकुलर रीजन. सनशाइन इंक्रीजेस द टेम्परेचर ऑफ अ प्लेस. ऑब्वियसली सनलाइट is the only reason to increase the temperature of any land. Direct rays of the sun travel shorter distance through the atmosphere and hence heat up a region more than the slanting rays, which are longer. The slanting rays of sun travel a longer distance than the through the atmosphere. Okay. Sunlight. सनलाइट जो होती है, अगर डायरेक्ट स्ट्रेट रेज आ रही हैं, वो ज़्यादा दूर तक नहीं जाती है. बट जो स्लैंटिंग रेज होती है, जो तिरछी किरणें होती है सन की, वो ज़्यादा दूर तक जाती है. द हीट इज स्प्रेड ओवर अ लार्ज एरिया दस मेकिंग दिस प्लेस लेस हॉट. सनलाइट स्लैंटिंग लाइन क्रिएट the temperature normal, but straight rays create the temperature is higher. That's why equatorial regions which are in the lower latitude are warmer than the temperate region. Okay, so जहाँ पर straight आ रही है rays, तो ये equator के आसपास का जो area होता है वहाँ पर temperature ज़्यादा है as compared to other places. The polar region received high inclined rays are the coldest. The polar region, that area, north area. जो polar area है वहाँ पर sun rays जो हैं वो इतनी light आती है कि वहाँ पर कभी भी मतलब सिर्फ रोशनी रहती है. आपको sun या hot जो भी है बिल्कुल ऐसे feel नहीं होगा. You can see in this picture, distance of a place from the equator affect the climate of the place. High latitude, sun rays, equator, sun rays, atmosphere. A travel a shorter distance through the atmosphere, heat is concentrated on a small area. Travel a longer distance through the atmosphere, heat is spread over a large area. Okay, you can see, agar sun rays straight aati hai, to ek hi jagah pe zyada force padta hai, zyada force. So, wahan par टेम्परेचर थोड़ा हाई रहता है. और जो स्लैंट आ रही है मतलब जहाँ पर तिरछी गिर रही है, तो वहाँ पर ज़्यादा एरिया मिल रही है, मीन्स ताकत कम हो गई हीट की. सनशाइन कैन बी मेजर्ड बाय कैम्बल स्टॉक सनशाइन रिकॉर्डर. हियर यू कैन सी दिस इंस्ट्रूमेंट इज यूज टू रिकॉर्ड द सनशाइन. कैम्बल स्टॉक सनशाइन रिकॉर्डर. I give you good example, like जब भी solar eclipse या lunar eclipse होते हैं, like चंद्रग्रहण सूर्यग्रहण होते हैं, तो इस instrument से जो scientist होते हैं वो measure करते हैं sunlight को. Sometimes we can has colorful rings around the sun. This ring appears due to the presence of a thin layer of cloud and the sunlight's refraction. रिफ्रैक्शन क्या होता है? चेंज इन डायरेक्शन. ठीक है, मिरर है, मिरर पर सनलाइट जा रही है, वापस रिफ्लेक्ट हो रही है, तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? रिफ्रैक्शन. थ्रू वाटर ड्रॉपलेट्स विच क्रिएट अ हेजल रेनबो लाइक कलर. वी नो दैट जब रेन होती है और सनलाइट भी होती है तब रेनबो देखने को मिलता है ना. Weather forecast and its importance. Why to forecast weather is important? Weather forecast is the prediction of weather
condition issued by meteorological department of a country on the basis of data collected by use of various instruments and more importantly from images sent by the artificial satellite that humans have set a orbit around the earth. Okay, forecast. What's the use of forecast? Why it is important in our life? Artificial satellite. Click the pictures of earth according to the season every day. One thing. वेदर फोरकास्टिंग का सबसे इम्पॉर्टेंट फ़ायदा ये है कि जो हमारे सैटेलाइट्स होते हैं वो हमें ऑलरेडी पहले से ही बता देते हैं कि अब रेनफॉल होने वाली है या फिर मे बी साइक्लोन आ सकता है, मे बी अर्थक्वेक आ सकता है, फ्लड आ सकती है. ये सारी चीज़ें नेचुरल कैलमिटी से अगर हमें बचना है तो उसके लिए हमें वेदर फोरकास्ट करना बहुत ज़रूरी है. Weather forecast made by meteorological station in a very important as it guides ocean navigation, fishing activity in the open sea, cropping pattern and aviation schedule. What is aviation? Means विमान चलाना, किस जो एरोप्लेन होते हैं ना जहाँ चलाए जाते हैं सीखे जाते हैं उसको हम कहते हैं aviation center. Aviation schedule. तो जैसे weather, especially एरोप्लेन जो रहता है ना, एरोप्लेन को कब फ्लाई करना है कब नहीं करना है ये सब कुछ जो डिपेंड करता है वो वेदर पे डिपेंड करता है. अगर वेदर प्रॉपर नहीं होता है कि सपोज बारिश आ रही है ऐसा कुछ है वेदर इशू है तो फ्लाइट कभी है ना टेक ऑफ नहीं करती है. जब तक वेदर नॉर्मल नहीं होता है तब तक फ्लाइट टेक ऑफ नहीं करती है. कंडीशंस ऑफ वेदर सच एज विंड डायरेक्शन वेलोसिटी एंड क्लाउड कवर गाइड Air traffic. Conditions of weather such as wind direction, velocity, cloud cover guide and traffic. Now, condition of weather is depend on wind direction, speed of wind, cloud cover. In तीनों चीज़ों पर weather की condition depend होती है. Temperature, humidity and precipitation control the cropping pattern and cropping season of a place. Thus, a weather report helps the farmer to prepare of any changes in the weather condition. Second, temperature, humidity, precipitation, cropping pattern, cropping season. ये सारी चीज़ें को proper करने के लिए हमें वेदर फोरकास्ट की नीड होती है. वेदर रिपोर्ट सबसे इम्पॉर्टेंट रहता है कि अगर किसी फार्मर को क्रॉप ग्रो करनी है, ठीक है, उसे इतना तो पता होना चाहिए कि मे बी 15 डेज बाद रेन होगा, रेनफॉल होगा, इतना तो उसको प्रिपेयर होता है. बिकॉज बिना आप कितना भी अपने फील्ड्स में अंडरग्राउंड वाटर आप सप्लाई करें बट रेन वाटर से जितनी अच्छी क्रॉप होती है उतनी अच्छी किसी और वाटर से नहीं होती है. मिलिट्री ऑपरेशन, ग्राफिकल एक्सपीडिशन, इम्पॉर्टेंट स्पोर्ट्स इवेंट्स ऑल टेक इनटू कंसिडरेशन वेदर फोरकास्ट एंड रिकॉर्डिंग. यस, मैच फिक्सिंग, द शेड्यूल ऑफ मैच इज टोटली डिपेंड ऑन द वेदर फोरकास्टिंग. किसी भी मैप का शेड्यूल आपको देखना है, लाइक अभी जो जैसे IPL के मैच हो रहे हैं वर्ल्ड कप हो रहे हैं, कोई भी मैच पे हम अगर डिस्कस कर रहे हैं तो सब उसका शेड्यूल फिक्स करने से पहले हमें वेदर कंडीशन देखनी होती है. क्योंकि गेम्स सारे होते हैं आउटडोर गेम्स, है ना, तो कभी कभी आपने देखा होगा मैच ड्रॉ हो जाता है बिकॉज ऑफ रेन. यूजुअली क्रिकेट मैच में बहुत ज़्यादा ऐसा होता है कि रेन आ गई है तो मैच ड्रॉ करना पड़ेगा. इट ऑल्सो हेल्प्स टू एवर्ट, व्हाट्स द मीनिंग ऑफ एवर्ट, प्रमाणित करना damages caused by the natural climatic disasters such as hurricane and cyclones. Climate scientists play an important role in the alerting people of extreme weather condition. Yes, अगर weather हम forecast करेंगे, like हमें पता चलता है कि अभी दो दिन में उदयपुर में बहुत ज़्यादा rainfall होने वाला है ना, तो लोग पहले से अगर घर से निकल रहे हैं तो raincoat लेकर जाएंगे, umbrella use करेंगे, अपनी preparation बना कर रखेंगे. और suppose जिन एरिया में फ्लड आता है तो वहाँ पर उन्हें पहले से ही बता दिया जाता है कि फ्लड आने वाला है, तो वो इम्पॉर्टेंट उनके जो भी ऑब्जेक्ट्स हैं, मटेरियल है, फर्नीचर है, वो सब पहले सेव कर लेते हैं उसे.
So weather forecasting is very important in our life. Next, a satellite-based real weather map showing the hurricane Francis gathering over the Atlantic Ocean and spreading across the North America mainland in 2004 की है ये पिक्चर है. Next topic, weather instrument. We have seen how a basic knowledge of weather is essential and useful to all of us. To collect data for preparing weather maps, charts and weather forecasts, the elements such as temperature, humidity, precipitation, wind direction, velocity, cloud cover are observed and measured with the help of weather instruments. Usually, weather instruments mein hame kya kya dekhna hota hai, hai na? सबसे पहले हमें मेजर क्या करना है उसके अकॉर्डिंग हम इंस्ट्रूमेंट डिसाइड करेंगे. तो हमें टेम्परेचर मेजर करना है, ह्यूमिडिटी मेजर करनी है, प्रेसिपिटेशन मेजर करना है, विंड का डायरेक्शन मेजर करना है, वेलोसिटी मेजर करनी है, क्लाउड कवर मेजर करना है. इन सब चीज़ों को मेजर करने के बाद हम वेदर को मेजर कर सकते हैं. और हर एक चीज़ को मेजर करने के लिए एक अलग इंस्ट्रूमेंट बना हुआ है. टेम्परेचर के लिए अलग इंस्ट्रूमेंट है, वेलोसिटी के लिए अलग इंस्ट्रूमेंट है, विंड के डायरेक्शन को चेक करने के अलग इंस्ट्रूमेंट्स हैं. The scientific study of weather condition is called meteorology. Yes. To study the weather condition, the study is known as meteorology. अगर हम weather को study करते हैं तो वो जो study होती है उसका name, जैसे science से related अगर हमें कुछ study करना है तो उसे हम science कहेंगे, है ना? तो उसी तरह अगर हम वेदर से रिलेटेड कुछ भी स्टडी करते हैं तो उसे हम कहते हैं मेटेरोलॉजी. साइंटिस्ट हू कलेक्ट दिस डाटा बाय यूजिंग वेरियस इंस्ट्रूमेंट्स टू रिकॉर्ड एंड प्रिपेयर वेदर रिपोर्ट्स आर नोन एज मेटेरोलॉजिस्ट. द पर्सन हू रिकॉर्ड द वेदर इज नोन एज मेटेरोलॉजिस्ट. जो वेदर के बारे में स्टडी करता है उसे हम क्या करते हैं, मेटेरोलॉजिस्ट कहते हैं. क्यूरियोसिटी कॉर्नर. Meteorological stations are present all over the world to gather data regarding the atmospheric condition with the help of satellites and weather instruments. Meteorological stations, okay, I give you one example. In Udaipur, in FS there is a meteorological station in the center of lake. एफएस में आप जाकर देखना, जो जो पाल बनी हुई है वहाँ पर सेंटर में, लेक के सेंटर में एक वाइट कलर की एक छोटी सी बिल्डिंग है, डोम शेप जैसा है उसका, ठीक है? तो वो मेट्रोलॉजिकल सेंटर है उदयपुर का. इन इंडिया द इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ऑब्जर्व मेट्रोलॉजिकल कंडीशंस एंड फोरकास्ट वेदर. इट हैज़ 6 रीजनल सेंटर्स इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंट्री विद इट्स हेडक्वार्टर्स इन न्यू दिल्ली. कितने रीजनल सेंटर्स हैं इसके? टोटल 6 सेंटर्स हैं और जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? दिल्ली में. फाइंड आउट वेयर द अदर सेंटर्स आर लोकेटेड, सो इट्स योर वर्क. एक सेंटर जिन्होंने बना दिया जो हेड है वो दिल्ली में, उसके अलावा बाकी सेंटर्स कहाँ कहाँ पर है, यू हैव टू फाइंड दिस. ओके, योर टुडेज होमवर्क, क्लास 7, सब्जेक्ट ज्योग्राफी, चैप्टर 3, लेक्चर नंबर 5. होमवर्क. वर्ड मीनिंग, स्लैंटिंग रेस, तिरछी किरणें. इंक्लाइन रेस, झुकी हुई किरणें. हैजी, धुंधला. रिफ्रैक्शन, चेंज इन डायरेक्शन. एविएशन, विमान चालन. टू एवर्ट, प्रमाणित करना. यस, कंप्लीट योर वर्क एंड सेंड योर डेली होमवर्क बिफोर 9 o'clock एवरी डे इन गुड हैंड राइटिंग ऑन दिस व्हाट्सएप नंबर 7568077458. डेली 9 बजे से पहले आपको अपना होमवर्क रफ नोटबुक में गुड हैंड राइटिंग में करके स्कूल के व्हाट्सएप नंबर 7568077458 पर सेंड करना है. Thank you. Have a nice day.